ये सॉन्ग था। आइए इसके देखें नोट्स और कॉर्ड्स कीबोर्ड में कैसे चलते हैं। चलिए चले कीबोर्ड की ओर। तो आइए दोस्तों देखें इसके नोट्स और कॉर्ड्स कैसे चलते हैं। स्टार्ट होता है सी शार्प माइनर से, पहला इसका, सेकंड बी मेजर, फिर दोस्तों सितार का पार्ट आता है, इसको आप ऐसे ही प्ले कर लीजिएगा। छोटा सा फिलर, अब स्लो में छूकर मेरे मन को, ये बी मेजर कॉर्ड आएगा इधर, अब एक फ्लूट पर म्यूजिक आती है, अब दोस्तों गाना स्टार्ट होता है यहां से। गाना आप ई से स्टार्ट करेंगे, ई मेजर से ही, बी, बी रहेगा, ई, ये ई मेजर ही कॉर्ड चलेगा अभी। जैसे ये सी शार्प करेंगे यहां पर ए, बी मेजर, फिर से यही लाइन आती है दोस्तों, अब इसके बाद इसका बीच का इंटरल्यूड आता है, ये भी सितार पर ही है, तो आप इसको प्ले करेंगे 1 2 3 4 5 6 7 8। यहां पर जी शार्प माइनर कॉर्ड रखिएगा, बी, ए, देन डी कॉर्ड रखिएगा और अब इसके बाद दोस्तों इसका स्टैंजा स्टार्ट होता है। स्टैंजा ई से ही, और जैसे ये जी शार्प नोट रखेंगे आप, जी शार्प माइनर कॉर्ड भी लगाइए। फिर से देखिए, now C sharp minor, A, then B, E। एक बार इसको फिर से देखिए, इसी तरह दोस्तों इसकी सेकंड लाइन भी आती है, खुशियां जहां भर के तुझ पे नजर, यहाँ पे दोस्तों थोड़ा सा चेंज होता है, लाइक छूकर मेरे मन को, ये एफ शार्प माइनर कॉर्ड पे लीजिएगा। फिर से देखिए, छूकर मेरे मन को किया तूने, ये बी पर आएगा, क्या इशारा बदला,
उम्मीद करते हैं इसके नोट्स और कॉर्ड्स आपको समझ में आ गए होंगे। इनको नोट कर लीजिएगा, प्रैक्टिस करिएगा। पुराना है लेकिन बड़ा अच्छा सॉन्ग है ये, आपको बड़ा अच्छा लगेगा जब आप बजा लेंगे। मेरे चैनल का नाम साउंड ऑफ प्लेक्ट्रम है। अगर आपको ये पसंद आया है तो आप लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और दोस्तों कमेंट भी करिएगा, क्योंकि आपका कमेंट हमें एनर्जी देते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए कॉन्सेप्ट के साथ।